अम्मी ने मुझे ये बात भी समझाई कि बेटा जब दवाई पियोगी वो सिस्टम से निकलने में थोड़ा टाइम लेगी। हाँ। तो इससे बेहतर है कि तुम पहले रेमेडीज ट्राई करो। हाँ। तो उन्होंने जैसे अब मूसा को बहुत, बच्चों को तो बहुत खांसी हो जाती है, तो वो, और आजकल तो ऐसी खांसी हो रही है कि वो जाती नहीं है। आप बीमारी से निकल भी आओ तो बच्चों की खांसी नहीं जाती। हाँ। वो खांसते ही रहते हैं। हाँ। तो उन्होंने मुझे कहा कि देखिए शहद तो आई थिंक बहुत सारे लोगों को पता है कि आप यूज़ कर सकते हैं, सही है, लेकिन एक जो मुझे अम्मी ने टोटका बताया कि जो बड़ी इलायची होती है, इसको भून के, इसके दाने या दाने भून ले आप, निकाल के उनको पीस के शहद में वो मिला के आप वो उसको दें।